एक महिला पायलट छुट्टी लेकर अपने घर लौट रही थी। वो एक यात्री ट्रेन में सफर कर रही थी। ट्रेन हरी भरी वादियों से होकर गुजर रही थी और लोग खिड़की से बाहर के नज़ारे का आनंद ले रहे थे। अचानक एक संदिग्ध व्यक्ति एक बड़ा सूटकेस ट्रेन के कोच में छोड़कर अगले स्टेशन पर उतर जाता है। कुछ ही पलों बाद सूटकेस से टिक टिक की आवाज आने लगती है। यात्री घबरा जाते हैं और अफरा तफरी मच जाती है। महिला पायलट तुरंत सूटकेस के पास पहुंचती है। उसने अपने एयरफोर्स के दिनों में बम डिपोजल की ट्रेनिंग ली हुई थी। वो बिना घबराए सूटकेस को खिड़की से बाहर फेंक देती है। सूटकेस गहरी घाटी में गिरता है और एक जोरदार धमाका होता है। ट्रेन सुरक्षित आगे बढ़ती है। सभी यात्री चैन की सांस लेते हैं और महिला पायलट के साहस के लिए जोरदार तालियां बजाते हैं।